जंगल में जोरदार बरसात हो रही थी। उस बरसात में टूनी चिड़िया का घोंसला टूटकर बह चुका था। इस बरसात ने मेरे घर को ही उजाड़ दिया। अब इस बरसात में भीगने के अलावा मेरे पास और कोई रास्ता नहीं। कहीं किसी पेड़ के नीचे रहना चाहूँ तो पेड़ भी इस बरसात के पानी को नहीं रोक पा रहे हैं। उड़ उड़कर टूनी चिड़िया अपने लिए कोई आसरा ढूंढ रही थी। अरे, लगता है वहाँ पर ऑटो रिक्शा है। मुझे रहने की जगह मिल गई। ना जाने कौन महान आत्मा होगा जिसने लगता है मेरे लिए ही इस ऑटो को यहाँ छोड़ा है। फिर टूनी चिड़िया अपना सारा सामान लेकर उस ऑटो में रहने लगी। वहीं पर खाना बनाती, उसी को उसने अपना घर बना लिया था।